गले में खराश या फिर खिचखिच हो, उसका सल्यूशन आप आपके घर में ही बना सकते हो। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अगेन टू ड्रीम फूड एंड केयर। मैं रश्मि आज घर पे ही विक्स की गोली बनाकर दिखाऊंगी। आप बोल सकते हो कि ये घर पे बनाने की क्या ज़रूरत है, बाज़ार में आसानी से मिल जाता है। तो पहली बात, ये होममेड कॉफलेट में कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होता और इसके सारे इंग्रेडिएंट्स आप खुद डिसाइड कर रहे हो और ये बच्चों को भी बिना झिझक के दे सकते हो। तो फिर चलिए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। कॉफ ड्रॉप्स बनाने के लिए पहले हम बटर पेपर रेडी कर लेंगे। देखिए सिंपल सफ़ेद कागज़ लिया है मैंने, इसे बटर पेपर बनाएंगे। आप एल्युमिनियम रैपर का इस्तेमाल ना करें क्योंकि उससे कॉफ की गली खराब हो जाएगी और उसमें चिपक जाएगा। अच्छे से ऑयल से इसे ब्रश करेंगे। एक साइड में ही ब्रश करना हमें, दूसरे साइड में अपने आप तेल चला जाएगा। देखिए होममेड बटर पेपर रेडी है। आप इसे केक बनाते टाइम यूज़ कर सकते हो। तो जब भी बटर पेपर ख़त्म हो जाए तो टेंशन लेना मत, ऐसे बटर पेपर बना सकते हो। अब सारे मसाले रेडी कर लेंगे। यहाँ मैंने 2 दालचीनी के पीसेस लिए हैं, 5-6 काली मिर्च और 4 से 5 लौंग लिया है। अब इन्हें कूट लेंगे, फाइन पाउडर बनाएंगे। ये दरदरा रहेगा तो गोली खाते टाइम मसाले मुंह में इरिटेट करेगा, इसीलिए इसे अच्छे से बारीक पाउडर बना लेंगे। अब 2 चम्मच नींबू के रस निकाल लेंगे। ध्यान रखना कि बीज इस रस में ना रह जाए। अब इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट जो कि अदरक है, इसे कद्दूकस कर लेंगे। 2 मीडियम अदरक के टुकड़ा लिया है, इसे कद्दूकस करके इसका रस निचोड़ लेंगे। 2 चम्मच अदरक के रस भी रेडी है। आप चाहो तो इसके बदले 1 चम्मच जिंजर पाउडर यूज़ कर सकते हो। सर्दी जुकाम में ये शरीर को आराम पहुंचाता है। अब चीनी को पीस लिया मैंने, देख सकते हो। मिक्सी में एक बारीक पाउडर बना लिया। इसे हमें लास्ट में गोली के ऊपर स्प्रिंकल करेंगे। इसमें 1 चुटकी काली नमक मिलाएंगे, इससे टेस्ट अच्छा आएगा। आप इसमें थोड़ा सा जिंजर पाउडर भी डाल सकते हो। एक सॉस पैन लिया है, 1 कप शक्कर डाल देंगे। इसमें आधा पानी मिलाएंगे, मतलब जितना शक्कर है उसके आधा पानी मिलाएंगे। मीडियम फ्लेम पर कुछ देर बनाएंगे इसे। अब सारे कुटी हुई मसाले इसमें डाल देंगे, इन्हें भी अच्छे से मिलाएंगे। अब अदरक के रस जो हमने निकाल के रखा था वो मिलाएंगे। अदरक एक नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट है, ड्राई कफ के लिए बहुत लाभदायक होता है। बाकी मसाले आप स्किप कर सकते हो, लेकिन ये अदरक ज़रूरी है। अब लेमन जूस ऐड करेंगे। लेमन जूस एक बढ़िया फ्लेवर देगा, सर्दी जुकाम में नाक और गले को ही आराम पहुंचाएगा। अब अच्छे से हिलाते हुए गरम करेंगे। उबाल आ चुका है, अब फ्लेम लो कर देंगे। एक चुटकी हल्दी मिलाएंगे। हल्दी खून को साफ रखता है, इसमें एंटीबायोटिक्स मौजूद होता है। ये मौसमी सर्दी जुकाम, बुखार और गले की खराश को कम करता है और कफ को भी शरीर से निकाल देता है। अब इसे अच्छे से उबालेंगे गाढ़ा होने तक। देखिए 15 मिनट हो चुका है, चाशनी गाढ़ी हो चुकी है। इसे हाथ से चेक ना करें, उंगली जल सकती है। ग्लास में थोड़ा ठंडा पानी लिया है मैंने, 1 ड्रॉप डाल देंगे। देखिए ड्रॉप ऐसे टाइट बन गया, हार्ड बन गया, मतलब चाशनी बिल्कुल रेडी है। इसे जल्दी से गैस में से निकाल लेंगे और हिलाते रहेंगे, वरना मसाले जल सकता है।
अब 1 चम्मच शहद मिलाएंगे। शहद बाद में मिलाना, क्योंकि शहद को हम गर्म नहीं कर सकते, उससे शहद के जो गुण हैं वो खत्म हो जाती है। अब जल्दी से चम्मच के मदद से ड्रॉप्स बना लेंगे। देखिए बटर पेपर पे ड्रॉप्स बनाएंगे। बहुत धीरे धीरे ध्यान से करना है ये। चाशनी गाढ़ी हो जाए तो थोड़ी देर गैस पर गरम कर सकते हो। देखिए सारे ड्रॉप्स रेडी है। अब पाउडर शुगर और काली नमक के मिक्स इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे, ताकि ड्रॉप्स हाथ पे ना चिपके और एक दूसरे के साथ भी ना चिपके। अब 1 घंटा इसे फ्रीज में रख देंगे, ये जल्दी से हार्ड हो जाएगा। देखिए हमारे होममेड कॉफ़ी के मीठी गोली बनकर तैयार है। ये बहुत स्वादिष्ट है, इसे लेते ही सर्दी खांसी से इंस्टेंट राहत मिलेगी। तो इस बार बारिश के मौसम में इसे ज़रूर बनाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ जुड़े रहे। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर करना, बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए मेरे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। थैंक यू।